हो जाए। तेरा ख्याल तेरी बात अच्छी लगती है, करीबा तुझे। हाँ, इधर ही, इतना करीब नहीं उन्होंने कहा था करीबा। करीबा तुझे तो जिंदगी ले दूं, तेरी आंखों की लगती है। सुनना इसको, सुन के मजा लेना। तालियां से होगी गाना हमारा। मस्त नजरों से अल्लाह बचाए, मस्त नजरों से अल्लाह बचाए, जमालों से अल्लाह बचाए, मस्त नजरों से अल्लाह बचाए, जमालों से अल्लाह बचाए, मस्त नजरों से आ जाए, लेकिन हुस्न वालों से अल्लाह बचाए, हर बला कर पे आ जाए, लेकिन हुस्न वालों से अल्लाह बचाए। शायर किसी चीज से मना कर रहा है। हाँ जी, शायर कह रहे मस्त नजरों से अल्लाह बचाए, बाजवालों से मना कर रहे हैं। क्या चीज है ये? जितने हसीन चेहरे वाले होते हैं ना, बड़े मासूम दिखते हैं। तो शायर कह रहे हैं इनकी मासूमियत पर न जाना, इनके धोखे में हरगिज़ ना आना, मासूमियत पर न जाना, इनके धोखे में हरगिज़ ना आना। लूट लेते हैं, लूट लेते हैं, लूट लेते हैं ये मुस्कुरा कर, ओ इनकी चालों से अल्लाह बचाए। लूट लेते हैं ये मुस्कुरा, इनकी चालों से अल्लाह। बैठे ये भी सुनने वाली बात है। मैं कुछ आपको सुनाना चाह रहा हूँ। भंगड़ा तो हो गया, होगा, आगे भी होगा। मैं कह रहा हूँ लूट लेते हैं ये मुस्कुरा कर। अब ये बताइए कि कैसे लूट लेते हैं? इनकी चालों से। अच्छा, कौन
पागल को शौक मारे